प्लॉट चल रहा है। SBM कहाँ गए वो जो अपने आप को ब्रांड ऑफ कर्नेलगंज बोलते थे? बेटा, तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो, हमारा ओहदा कभी गिरा नहीं सकते, क्योंकि मैं हूँ जायसवाल डीजे, ब्रांड ऑफ कर्नेलगंज, गोंडा शहर वाले, वो नाम जो खुद अपनी पहचान है। मुन्ना, हमें हराना तो तुम्हारे बस की बात ही नहीं, क्योंकि हम हैं जायसवाल डीजे और हमारी धुनों के आगे हर कोई झुकता है।